तो उसमें तो हम्म, अल्कोहल रहता ही है शेफ, मतलब जी हाँ, जी हाँ, डायरेक्ट अल्कोहल नहीं रहता, मतलब वो अलग तरह का रहता है, मतलब वो जी लास्ट हाँ, में जो ओल बोल के आता है, जैसे बिटमॉल से हम्म, ऐसे है, तो दैट मीन्स वो अल्कोहल है, लेकिन वो हम्म। डायरेक्ट जो शराब में रहती है वैसी अल्कोहल नहीं रहती, लेकिन अलग वैसी तरह नहीं की रहती है, बस ये कि ये जो रहती है वो, लेकिन उसका कुछ ना कुछ हिस्सा उसमें है। होता जी है। जी बिल्कुल हम्म, शेफ। हम्म। तो वही है, जब मजबूरी ना हो तो ना यूज करें, मजबूरी हो तो यूज कर लें।